अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अली उमर सर, हमेशा की तरह मौजूद है दाऊद और आप देख रहे हैं जिस वक्त क्रिकेट लवर अली शो को कैसे देखना बनता है। दोस्तों आप लोग से बात करने जा रहे हैं, बात करेंगे जी आज आपके साथ टॉप न्यूज का सेगमेंट आपसे शेयर करेंगे। नंबर 1 पे आप लोग से बात करने जा रहे हैं, जो हमारे पास अपडेट आ रही है वो आ रही है जी हांगकांग के हवाले से। जो अपडेट आ रही है कि हांगकांग सुपर सिक्सेस में जो आज पाकिस्तान के 2 मैच खेले गए, एक तो पाकिस्तान बड़ी आसानी से जीत गया, सेकंड भी बड़ी आसानी से पाकिस्तान जीत सकता था, लेकिन बारिश बीच में आ गई और पाकिस्तान उस मैच को हार गया इंडिया से। ये क्या स्टोरी है वो आपको बताएंगे। बात करेंगे श्रीलंका के स्क्वाड के हवाले से, उन्होंने अपना स्क्वाड अनाउंस कर दिया। ट्राई सीरीज के हवाले से भी क्या अपडेट है वो आप लोग से शेयर करेंगे। आईसीसी की बहुत ही अहम मीटिंग जारी है भाई, सालाना मीटिंग हो रही है, उससे बड़ी बड़ी अपडेट्स आ सकती हैं। वो क्या है वो आपको बताएंगे। पीसीबी ने क्लियर कर दिया वहाब रियाज के हवाले से कि उनका क्या रोल है भाई, फिलहाल किस रोल पे वो पीसीबी के साथ है वो आप लोग से शेयर करेंगे। बात करेंगे एशिया कप का जो राइजिंग स्टार का जो स्क्वाड है वो सामने आ चुका है। पाकिस्तान ने अपना स्क्वाड जो वो अनाउंस कर दिया है। इरफान खान न्याजी कैप्टन बनाया, हमने पहले भी आपको नाम बताया थे, कौन से कंफर्म नाम है वो आप लोग से शेयर करेंगे। और बात करेंगे पीएसएल के वजह से कुछ खबरें आ रही हैं, वो क्या खबरें हैं वो भी आप लोग से शेयर करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए और पहली बार आए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ ही जाना। तो बात का खास करते हैं नंबर 1 खबर के साथ जो हमारे पास आ रही है। तो दाऊद साहब, हांगकांग सुपर सिक्सेस में आज पाकिस्तान के जो 2 मैच खेले गए। पहला मैच पाकिस्तान ने जो कुवैत के खिलाफ खेला, जहां पर एंड में जो 2 ओवरों में 67 रन चाहिए था, लेकिन पाकिस्तान ने चेस करके दिखा दिया और क्या जबरदस्त किस्म की ब्रूटल हिटिंग की। अब्बास अफरीदी ने 6 पे 6 छक्के भी उन्होंने जो मार दिए और कामयाबी से वहां पर जो उन्होंने चेस कर लिया। लेकिन दूसरे मैच में जहां पर इंडिया के खिलाफ पाकिस्तान को बड़ी आसान से जीत जाना चाहिए था, कुछ भी टारगेट नहीं था, 3 ओवरों में टारगेट को चेस करना चाहिए था और इंडिया का कोई मेन खिलाड़ी भी नहीं था, बुढ़े खिलाड़ी थे इंडिया के पुराने सारे, लेकिन फिर भी पाकिस्तान इंडिया से जो डक लूज मेथड के तहत हार गया। थोड़ी सी सुस्ती मुझे लगता है कि जो हमारे ऊपर ख्वाजा नाफे मारो यार, क्या बिनी की बॉलें बीट कर रहे हैं, वहां से पाकिस्तान हार गया। देखिए अनफॉर्चुनेट है, मैं बड़ा हैरान हूं कि पाकिस्तान ये मैच कैसे हार गया। एक तो बॉलिंग बड़ी अच्छी हमने की, टोटल 86 रन पर ढेर कर दिया था 6 ओवर में, जो कि बहुत ही कम स्कोर था क्योंकि यहां पर तो 120 प्लस तो आसानी से बन रहा था और हम देख रहे हैं कि 140-40 भी बन रहा है, 150 के करीब भी पहुंच जाती थी कुछ टीम्स तो। लेकिन 86 रन एक बहुत ही कम स्कोर था। पाकिस्तान के बॉलर्स ने पूरी तरीके से काम कर दिया था, चाहे मां सदाकत की बात करो, शाहिद अजीज की बात करो, अब्बास अफरीदी की बात करो या बकिया बॉलर्स की बात करो, हमने इंडिया को पकड़ लिया था। लेकिन अनफॉर्चुनेट रहा कि मैच पूरा नहीं हो सका और 3 ओवर्स में पाकिस्तान ने बैटिंग की, एक खिलाड़ी आउट था, लेकिन डीएल मेथड के तहत पाकिस्तान 2 रन पीछे था और इस तरह से भारत को 2 रन से जीत मिल गई। मुझे लगता है कि क्लियरली बारिश ने बचाया। ठीक है, हमारी अपनी भी गलतियां हैं क्योंकि जिस तरह की कंडीशन थी हम इजीली अच्छा स्कोर कर सकते थे। हमें पहले ही 3 ओवर में एटलीस्ट मुझे लगता है 50 तो होना ही चाहिए था, लेकिन उनके माइंड में यही था कि क्योंकि टारगेट छोटा है तो चलो आराम से भी खेल लेंगे। लेकिन फाइनली इंडिया ने यह मैच जीत लिया। कोई इतने बड़े बड़े नाम नहीं थे इंडिया के पास, रोबिन उथापा वो रिटायर्ड, दिनेश कार्तिक जो कप्तान थे वो रिटायर्ड, स्टूट बिनी या बाकी जो खिलाड़ी नजर आ रहे थे वो सारे रिटायर्ड खिलाड़ी नजर आ रहे थे। लेकिन इवन पाकिस्तान के तो काफी यंगस्टर्स नजर आ रहे थे, उसके बावजूद हमारे नहीं कर सके। अब्बास आफरीदी आपकी पाकिस्तान टीम के लिए तैयार हैं, ख्वाजा नाफे ऑलरेडी उनको बोला हुआ है कि आप बैकअप विकेट कीपर हो, वो इसके अंदर मौजूद थे। बहुत ही अगर आप देखो तो अनफॉर्चुनेट किस्म की पाकिस्तान को हार मिली है। दिनेश कार्तिक कप्तान है, ये तो एक अरसा गुजर गया है जो क्रिकेट को भी छोड़ चुके हैं, कमेंट्री कर रहे हैं। मुझे अभी भी याद है मेरी इनसे मुलाकात हुई थी एयरपोर्ट पर, ये अपना सामान भूल गए थे तो इनको फिर दूसरे टर्मिनल पर सामान इनका आ गया था तो मैंने इनको बताया कि आप वहां से ले लें, तो उन्होंने बड़ा मेरा शुक्रिया अदा भी किया था कि आपने मुझे बता दिया कि सामान मेरा वहां से मिल गया। तस्वीर भी इन्होंने खिंचवाई थी। लेकिन अली साहब इनको तो छोड़े हुए अरसा हो गया। रोबिन उथापा ये लेजेंड्स लीग में खेल रहे थे, आपको याद होगा, उथापा का बल्ला बड़ा तगड़ा है, फिर भी छक्के मार। लेकिन इन्होंने उस टाइम बाकी जब खिलाड़ी मना कर गए थे कि हम नहीं खेल रहे, रोबिन उथापा, इवन हमारे पास कुछ खबरें थी, इंडियन मीडिया में रिपोर्ट्स चल रही थी कि रोबिन उथापा खेलना चाहते थे, लेकिन जब चूंकि बड़े 4 खिलाड़ियों से गपशप लगा रहे थे, लेकिन बकिया 4-5 खिलाड़ियों ने मना कर दिया तो फिर उन्होंने भी मना कर दिया। लेकिन अब उन्होंने कहा भाड़ में जाओ, तुम सारे तो एशिया कप खेल रहे हो, क्या क्या खेल रहे हो, तो मैं भी खेलूंगा, तो मैं भी कुछ खेलूं, तो रोबिन उथापा भी खेले। खैर पाकिस्तान हार गया, लेकिन आगे उम्मीद करते हैं कि हमारी जो टीम है वो अच्छा करेगी। कल भी ये जारी रहेगा और परसों भी ये जारी रहेगा, तो पाकिस्तान उम्मीद है कि इस टूर्नामेंट में पाकिस्तान जीते। खैर इसके बाद जो अपडेट आ रही है हमारे पास वो आ रही है श्रीलंका के हवाले से, और अपडेट ये आ रही है कि श्रीलंका ने अपना स्क्वाड जो अनाउंस कर दिया है। बैक टू बैक क्रिकेट है और लगातार जो है क्रिकेट है। पाकिस्तान को भी बाय द वे कल तो फाइनल भी खेला जाना, उस पर भी बाद में बात करेंगे। लेकिन फिलहाल पाकिस्तान जो श्रीलंका उन्होंने अपना स्क्वाड जो है दाऊद साहब अनाउंस कर दिया। देखिए बिल्कुल श्रीलंकन टीम ने अपना स्क्वाड अनाउंस कर दिया है। ओडीआई और T20 के लिए बहुत लोग इंतजार कर रहे थे कि हर चीज आ चुकी है, सिर्फ स्क्वाड नहीं आ रहा, क्योंकि श्रीलंका अपना ट्रैवल प्लान भी बहुत पहले अनाउंस कर चुका था और ट्रैवल प्लान के मुताबिक श्रीलंका ने 8 तारीख को पाकिस्तान पहुंचना था, यानी कि कल पाकिस्तान पहुंचना है और उनका स्क्वाड ही नहीं आया हुआ था आज सुबह तक। तो सब ये परेशान थे कि भाई श्रीलंकन टीम ने पाकिस्तान जाना है कल, तो कौन जाएगा पाकिस्तान, हमें स्क्वाड तो बता दो। श्रीलंका में एक बड़ी रवायत है कि जब उनकी क्रिकेट टीम ट्रैवल करती है किसी भी दूसरे कंट्री,
तो वो एक उन्होंने ना एक रिलीजियस जो उनके बंदे होते हैं सारे, वो उनसे वो गुड विशेस लेते हैं, डिफरेंट रिलीजन्स के होते हैं, वो सारे बैठे होते हैं और वो जा जाके उनसे गुड विशेस लेते हैं और फिर उसके बाद वो ट्रैवल करते हैं। ये उनकी रवायत है, किसी भी दौरे पे जाते हैं, स्पेशली बड़े इवेंट्स में जाते हैं, एशिया कप हो गया, वर्ल्ड कप हो गया या कोई मल्टी नेशन टूर्नामेंट हो गया, तब तो लाजमी करते हैं। वैसे तो बैटल सीरीज में भी ये उनकी रवायत जारी रहती है। तो अब बात ये थी कि कौन से वो खिलाड़ी होंगे जो जाएंगे, अब ये तो पता ही नहीं था, लेकिन आज फाइनली शाम को जो है वो श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने अपना स्क्वाड अनाउंस कर दिया, क्योंकि ट्रैवल प्लान, बाकी चीजें, कंफर्मेशन, हर चीज आ गई थी, सिर्फ स्क्वाड नहीं आया था। और श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने आज अपडेट भी दी थी कि उन्होंने स्क्वाड क्यों लेट अनाउंस किया, क्योंकि वो अपने स्क्वाड में 2 तब्दीलियां करना चाह रहे थे, अनफिट 2 खिलाड़ी थे, जिसकी वजह से वो इंतजार कर रहे थे। ओडीआई T20 दोनों का स्क्वाड अनाउंस कर दिया। दिलशान मधुशनाका जो इनिशियल ओडीआई स्क्वाड में थे उनका नाम, लेकिन चूंकि वो अनफिट थे तो नी इंजरी थी उनको, इसलिए उनकी जगह अब ईशान मलिंगा को स्क्वाड में डाल दिया गया। ये श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड की जो सिलेक्शन कमेटी है उन्होंने अपडेट दी। इसी तरह मतीशा पथिराना जो T20 स्क्वाड में थे, इंतजार किया जा रहा था कि फुल फिट हो जाएं, पर वो फिट नहीं हुए। अब उनकी जगह उनको इंजरी थी, इसकी वजह से वो नहीं है, तो अब उनकी जगह अशिता फर्नांडो जो है वो उन्होंने T20 में जगह बना लिया। अच्छा, स्क्वाड अगर आपको पढ़ के बताएं, जो ओडीआई स्क्वाड है और T20 स्क्वाड है, दोनों में जो कप्तानी है वो श्रीलंका ही कर रहे हैं। इनके सीजनल कप्तान है, बड़ी जबरदस्त किस्म की उनकी कप्तानी में श्रीलंका परफॉर्म कर रहा है। स्पेशली अगर आप देखो तो हिस्ट्री क्रिएट की थी श्रीलंका ने इंडिया को हरा के ओडीआई सीरीज में, वो बहुत बड़ी जीत थी। अरसा दराज हो गया था, कभी श्रीलंका ने ओडीआई में भारत को नहीं हराया था, वो एक बड़ी जीत थी जो श्रीलंका की कप्तानी में मिली थी। फिर इसके अलावा स्क्वाड में निसांका है, उदारा है, कामिल मिशारा, कुशाल मेंडेश, समा विक्रामा, कमेंडू मेंडेस, लियांगे, इसके अलावा हसारंगा, महेश तिक्षाना, वंडरिसे, दुष्मांता, चमीरा, असित फर्नांडो और मधुशन और ईशान मलिंगा, ये है इनका ओडीआई का स्क्वाड। अच्छे स्क्वाड है दोनों। T20 स्क्वाड की बात की जाए तो श्रीलंका कप्तान निसांका, कुशाल मेंडिस, कुशाल पेरेरा, मिशारा, डासन शनाका वाइस कप्तान, कमेंडू मेंडिस, राजा पक्सा की स्क्वाड में वापसी हो रही है काफी टाइम के बाद, लियांगे, हसारंगा, महेश तिक्षाना, दुष्मंता चमीरा, नुवान तुषारा, फर्नांडो और ईशान मलिंगा। अली साहब, T20 स्क्वाड तो तगड़ा स्क्वाड है, जो उनका बेस्ट स्क्वाड है, यानी कि जो पॉसिबल तौर पर वर्ल्ड कप के लिए अपनी टीम बना रहे हैं, वही स्क्वाड उन्होंने रखा है पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के अगेंस्ट जो इनकी ट्राई सीरीज है। बिल्कुल जी। खैर, इसके बाद जो अपडेट आ रही है जी हमारे पास, वो आ रही है आईसीसी मीटिंग के हवाले से। तो आईसीसी की जो सालाना मीटिंग है वो हो रही है, और मजे की बात यह है कि चेयरमैन जो मोहसिन नकवी है वो भी वहां पहुंच चुके हैं, और खबरें बड़ी हैं कि पाकिस्तान इंडिया के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट भी हो सकते हैं इस मीटिंग के अंदर, क्योंकि चेयरमैन जो मोहसिन नकवी है उन्होंने ट्रॉफी जो है इंडिया के हवाले नहीं की थी, जिसके हवाले से इंडिया बड़ा तपा हुआ है। और आपको पता ही है जो आईसीसी के जो चेयरमैन है वो जय शाह है, और जय शाह के अंडर उनकी सदारत में जो ये मीटिंग जो है जारी है। तो बड़ी बड़ी खबरें और बड़ी बड़ी चीजें ऑन द वे है। उम्मीद है कि आज ही आ गई, तो आज इंशाल्लाह घंटे 1.5 तक आपको दोबारा जो है उस पर सारा शोज भी करके दे सकते हैं। देखिए, बिल्कुल बड़ी खबर है आईसीसी की हेडक्वार्टर दुबई से, और आपको हम लगातार बता रहे हैं कि आईसीसी की जो सालाना मीटिंग है जिसमें बहुत बड़े बड़े फैसले होने हैं, वो इस टाइम दुबई में जारी है। दुबई में बस खत्म होने के करीब है और ऑलमोस्ट खत्म हो रही होगी इस टाइम, और जल्द प्रेस रिलीज भी जारी करेगा आईसीसी। कुछ प्रेस रिलीज जारी की जाएगी, कुछ सोर्स हमें बताएंगे कि ये मामलात हुए हैं। इसमें जो हाईलाइटेड पॉइंट है इस टाइम वो ये है कि पहले पीसीबी की तरफ से खामोशी थी, कुछ अपडेट नहीं थी कि कौन जाएगा। हम सोच रहे थे कि क्या जो है वो सुमैर साहब जाएंगे, क्या जो पीएसएल के सीईओ हैं सलमान नसीर साहब वो जाएंगे। वैसे उनका जाना बनता तो नहीं है, बनता तो पीसीबी के सीईओ सुमैर नसीर का है, लेकिन अगर मोहसिन नकवी नहीं जाते, लेकिन मोहसिन नकवी ने फैसला किया कि वो खुद जाएंगे इस आईसीसी की मीटिंग में, और वो आज सुबह सुबह हमारे पास अपडेट आ गई सॉरी, कि मोहसिन नकवी चले गए हैं और उन्होंने इस मीटिंग में शिरकत भी की है, और वो मीटिंग कर रहे हैं शिरकत। अब इसमें ना काफी मामलात होने हैं, क्योंकि बीसीसीआई मोहसिन नकवी के खिलाफ कुछ आप कह लो कि वो बातचीत जारी है उनकी, और वो चाह रहे हैं कि हम कुछ ऐसा एजेंडा पेश करें किसी तरह कि बिल्कुल, क्योंकि पाकिस्तान में भी इनके पास मिनिस्ट्री है, गवर्नमेंट के बंदे हैं, तो इनको पीसीबी से हटाया जाए। तंग है इनसे बीसीसीआई। एक तो वो ये वाला चाह रहे हैं, क्योंकि ट्रॉफी वाले मामले में उनको ट्रॉफी नहीं दी गई, हर जगह पे इनको टफ टक्कर। हाँ, एक तो ये वाला मामला है जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का और बीसीसीआई का थोड़ा सा कंफ्लिक्ट चल रहा है। लेकिन इसके अलावा जो आपका T20 वर्ल्ड कप 2026 है उसके वाले से बड़ी शेड्यूलिंग जो ड्राफ्ट है वो सारे अप्रूवल लेने हैं, और बड़े मामलात हैं T20 वर्ल्ड कप 2026 को लेकर, ओलंपिक्स को लेकर कि पाकिस्तान और बकिया टीमें किस तरह से क्वालिफाई करेंगी, उसको हतमी डेट देना, उस पर स्टैंप लगाना, वो है। अमेरिका के साथ काफी मामलात खराब हुए थे, वो वाले मामलात हैं।
आईसीसी के जो फाइनेंशियल मॉडल है उसके ऊपर भी बातचीत की जाएगी कि कौन कितना पैसा लेता है, क्या वो चेंज करना चाहिए या डिफरेंट मामलात हैं, उसके ऊपर भी बात होगी। और भी बहुत कुछ होने जा रहा है, क्योंकि भारतीय मीडिया को देखें तो वो तो ये भी कह रहे हैं कि पूरी तरीके से बीसीसीआई तैयार है और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अगेंस्ट एक्शन लेगा, ये होगा वो होगा। लेकिन वो मुझे लगता है कि वो बातें लॉजिकल हैं, वो थोड़ी सी इलॉजिकल हैं। वो आपको पता है कि इंडियन मीडिया 99% तो वो फेक ही चलाते हैं, खुद से ही चलाते रहते हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, फलाना हो जाएगा, ढमकाना हो जाएगा, होता कुछ भी नहीं है। तो वो वाली चीजें हैं। लेकिन अली साहब जो सबकी से बड़ी खबर है वो यही है कि मोहसिन नकवी दुबई में शिरकत कर रहे हैं इस आईसीसी मीटिंग में, क्योंकि पहले अपडेट नहीं थी कि वो इस मीटिंग में शिरकत करेंगे, लेकिन ये बड़ी खबर है। बिल्कुल जी। खैर, इसके बाद जो हमारे पास अपडेट आ रही है वो अपडेट आ रही है वहाब रियाज के हवाले से। तो वहाब रियाज का जो रोल है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो उसको कंफर्म कर दिया है कि वहाब रियाज इस वक्त जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में किस हैसियत के तहत मौजूद हैं। किस हैसियत के तहत हैं जी? देखिए, उन्होंने कहा कि वो सारी टीम के साथ काम कर रहे हैं। एक्चुअली ना हुआ ये कि 2-3 मीडिया आउटलेट्स हैं जिन्होंने रिपोर्ट किया कल, और वो ये रिपोर्ट किया कि वहाब, असल में वहाब रियाज कुछ हम 3-4 दिन देख रहे हैं कि वो जो वुमेन है उनकी जो टीम है उसकी कंसल्टेंसी के रोल अदा कर रहे हैं, बहुत ज्यादा मुलाकातें कर रहे हैं डायरेक्टर के साथ, बहुत ज्यादा मेल जोल में नजर आ रहे थे। तो कुछ जर्नलिस्ट ने नोट किया तो उन्होंने खबर ये चलाई कि वहाब रियाज को पीसीबी में कंसल्टेंसी की जॉब मिल रही है, और शायद ऐसा हो भी रहा हो क्योंकि वहाब रियाज बहुत करीब थे। लेकिन आज पीसीबी ने कंफर्म किया कि ऐसा कुछ भी नहीं है। एक प्रेस रिलीज जारी की जिस पर कहा कि वहाब रियाज को जो रोल दिए गए हैं मेंस टीम की कुछ टीम्स के साथ, वो उसी के साथ काम कर रहे हैं, वुमेन्स में उनका कोई रोल नहीं रहेगा। लेकिन दूसरी तरफ जो हमारे पास अपडेट्स आ रही हैं वो ये है कि इमरान फरद, उनको वुमेन्स टीम के साथ कोई रोल दिया जा रहा है। आपको पता है इससे पहले मोहम्मद वसीम, जो बोल वसीम के नाम से मशहूर है, वो वुमेन्स के हेड कोच के फराइज अंजाम दे रहे थे। जुनेद खान थे, अब्दुल रहमान थे, लेकिन वुमेन्स की जो टीम है उनकी परफॉर्मेंस बिल्कुल ही अच्छी नहीं होने का नाम ले रही थी। दूसरी तरफ इंडिया वर्ल्ड कप भी जीत गई थी। तो खबरें ये थी कि वहाब रियाज को शायद वुमेन्स के साथ भी लगाया जा रहा है, लेकिन अब ये खबर है कि वहाब रियाज तो नहीं, लेकिन इमरान फरद को जरूर वुमेन्स के साथ लगाने का सोचा जा रहा है। खैर, इसके बाद जो अपडेट आ रही है हमारे पास वो आ रही है एशिया कप के राइजिंग स्टार के हवाले से। तो पाकिस्तान ने जो आज अपना स्क्वाड भी जो अनाउंस कर दिया है, बड़ा तगड़ा पाकिस्तान का स्क्वाड आया। कुछ नाम और शामिल होने चाहिए थे, जो नाम आपने जो वो शामिल नहीं किए। इरफान खान नियाजी की क़यादत में जो ये स्क्वाड जाएगा, लेकिन मुझे लगता है दाऊद साहब इसमें मास सदाकत को भी एक होना चाहिए था, एक इसमें आपका ख्वाजा नाफे को भी होना चाहिए था, जो कि इमर्जिंग प्लेयर आपने ऐसे ही भेज दिया उधर हांगकांग सुपर सिक्सेस में। वो तो एक नॉर्मल सा टूर्नामेंट है। असल टूर्नामेंट ये है आपका जो इमर्जिंग एशिया कप है, क्योंकि ये एक ऐसा जगह होती है कि जहां से आप पाकिस्तान टीम के लिए अपनी जगह बना सकते हैं। हमें पता है कि सुफियान मुकीम कहां से हाईलाइट हुआ, तैयब ताहिर ने कैसे पाकिस्तान टीम में जगह बनाई। तो ये एक ऐसी जगह होती है कि जहां से आप अपनी टीम में स्पेस बना सकते हैं, कंफर्म कर सकते हैं। तो यहां से बाहर कर दिया जी उनको। देखिए, बिल्कुल पाकिस्तान ने अपना स्क्वाड अनाउंस कर दिया। हमने कुछ 4 से 5 दिन पहले स्क्वाड अनाउंस किया था, बताया था आपको, वही वाला स्क्वाड जो है वो अनाउंस कर दिया। नहीं, मास सदाकत तो इसके अंदर है। चले, अच्छी बात है अगर मास सदाकत को डाला हुआ इन्होंने। अच्छा जी, स्क्वाड पढ़ के आपको बताता हूँ। इरफान खान नियाजी है स्क्वाड के अंदर, अहमद दानियाल है, अरफात मिनहास है, मास सदाकत इसके अंदर मौजूद है, मोहम्मद फाइक है, गाजी गौरी को रखा गया, बड़े जबरदस्त खिलाड़ी हैं ये, मोहम्मद नईम है, मोहम्मद सलमान है। मोहम्मद नईम के लिए बड़ा एक्साइटेड हूं मैं। बिल्कुल, ये सारे इनको देखने के लिए बड़ा एक्साइटेड है कि क्या करेंगे, क्योंकि अगर ये अच्छा करते हैं तो आप इनको T20 में भी ला सकते हैं। बड़ी अग्रेसिव बैटिंग करते हैं। मोहम्मद सलमान है, मोहम्मद शहजाद, मुबशिर खान, साद मसूद, शाहिद अजीज, सुफियान मुकीम, उबैद शाह और यासिर खान, ये पाकिस्तान का स्क्वाड है जो पाकिस्तान ने अनाउंस किया है। अब इसमें एक ख्वाजा नाफी की आप बात कर सकते हो, उनको नहीं डाला गया, बाकी ठीक है। बाकी स्क्वाड ठीक है। काफी लोग इसमें बात कर रहे होंगे हैदर अली स्क्वाड के अंदर क्यों मौजूद नहीं है। तो आपको पता है कि जो उनका इंग्लैंड में इंसिडेंस हुआ था, इवन दो वो हो गया, बिल्कुल वो बेकसूर साबित हो गए हैं, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड फिलहाल अभी नहीं चाहता कि उनको टीम में डाला जाए और कोई कंट्रोवर्शियल सीन क्रिएट किया जाए। तो फिलहाल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यह कहा है कि अभी उनको सिलेक्ट ना किया जाए, बाद में उनको सिलेक्ट कर लिया जाएगा, लेकिन अभी उनको सिलेक्शन के लिए बिल्कुल भी ज़ेरे गौर नहीं रखा जा रहा। तो इसलिए हैदर अली नहीं है, बाकी ख्वाजा नाफे नहीं है, बाकी तो आपको सारे स्क्वाड में आपको जो शाहीन के प्लेयर नजर आ रहे थे वो हैं। खैर, जिसके बाद जो अपडेट आ रही है हमारे पास वो आ रही है PSL के हवाले से अपडेट आ रही है कि PSL के हवाले से कुछ सलमान नसीर साहब ने कुछ कहा था कि फ्रेंचाइजीज के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो करना था। क्या सीन है भाई ये? देखें, आपको पता है कि जब हमने आपको बताया था कि ट्यूसडे को मीटिंग थी फ्रेंचाइजीज के साथ, वो जब मीटिंग हुई तो उसमें मुल्तान सुल्तान के ओनर है, उन्होंने भी ये पेशकश की कि आपको जो ड्राफ्ट है इसको ऑक्शन में होना चाहिए, क्योंकि हम तो ये लगातार ये बात कर रहे हैं कि आपको ऑक्शन की तरफ जाना चाहिए। उनके अलावा एक और फ्रेंचाइज भी थी, उसने भी ये बात की कि बिल्कुल ऑक्शन में जाना चाहिए, और ये बड़ी पॉजिटिव बात है, क्योंकि हम हमेशा ये बात करते हैं कि फ्रेंचाइज के मालिकान जो है वो इस हवाले से पीछे हट जाते हैं जी रमीज राजा के दौर पे, क्योंकि वहां काफी उस टाइम रमीज राजा चाहते थे कि ऑक्शन में बात डाली जाए, लेकिन उस टाइम कुछ मालिकान जो थे वो नहीं चाहते थे कि ऑक्शन की तरफ जाया जाए। लेकिन यहां पर मुल्तान सुल्तान के जो ओनर है अली तरीन, उन्होंने ये बात कही कि ऑक्शन की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि ऑक्शन में अगर आप जाओगे
तो ये बात तो कंफर्म्ड है कि आपके पास बड़े नाम आने हैं, बड़े स्टार्स जो करंट बड़े नाम है वो आपको तरफ ऑटोमेटिक अट्रैक्ट होंगे, क्योंकि उसमें ये एक ऑप्शन होता है कि आप किसी भी खिलाड़ी, किसी एक दो खिलाड़ियों को ज्यादा पैसे दे सकते हो। सब लड़ने लग जाएंगे ना फ्रेंचाइजी से, एक कहेगा 5 करोड़, एक कहेगा 6 करोड़, एक कहेगा 7 करोड़, एक कहेगा 8 करोड़, वो जो भी है। बेशक अब आपके जो रेलू कट्टे प्लेयर्स हैं उनको आप कम पैसे भी दे दो अगर बाकी कोई इंटरेस्टेड नहीं है उसके अंदर, लेकिन मजा आता है अगर कोई अच्छा खिलाड़ी हो तो वो डिजर्व करता है ज्यादा पैसे लेना। तो ये ऑक्शन होना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेट रहता है कि ऑक्शन होता नहीं है। फिलहाल इस पर कोई सलमान नसीर ने कोई खास जवाब नहीं दिया। आई होप, आई विश, मैं दुआ करता हूं कि ये बात हो जाए और ऑक्शन पे आपका मामला चला जाए। लेकिन खैर जो खबर है वो ये है कि आपको पता है EY जो एवोल्यूशन करती है, जिसने सारी फ्रेंचाइजीज की थी, तो सलमान नसीर ने जितनी फ्रेंचाइजीज थी उनको बताया था कि आपको जो है वो ये EY कांटेक्ट करेगी और वो आपको कॉन्ट्रैक्ट देगी और वो आपको पढ़ना है और उसके बाद आपको PCB को सबमिट वो करवा देना, आपके पास 10 दिन है। लेकिन अभी जुमा आ गया, 3 दिन ऑलरेडी गुजर गए, लेकिन अभी तक ऐसा कोई भी जो EY है उसने कुछ भी सबमिट नहीं करवाया। बात यह है कि फिर बाद में जो सलमान नसीर साहब है या PSL की जो मैनेजमेंट है वो कहती है जी ये आप लेट हो गए, ये हो गए, वो हो गए। तो जो 10 दिन की विंडो दी गई थी उसके ऑलरेडी जो टाइम है वो गुजर रहा है, लेकिन अभी तक खामोशी नजर आ रही है। तो चलिए उम्मीद करते हैं आज का हमारा शो आपको आएगा पसंद। आप वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को बजाइए, एक और काम कर लीजिए, वही कर लीजिए इंस्टाग्राम पर आप जाइए, इनको फॉलो कीजिए। बिल्कुल इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लीजिए, वहां पे मैं मौजूद हूं, दाऊद क्रिकेट क्रेम्स। अगर आपको कोई सवाल हो तो भेजिएगा और इनको भी फॉलो कीजिए। मुझे फॉलो कीजिए, ऑफिशियल के नाम से लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जाइए फॉलो कीजिए। आप सुनते हैं नेक्स्ट, ख्याल रखिएगा।